कैशो फ्रेंड्स, मेरे यूट्यूब चैनल में आप सभी को फिर से स्वागत है। आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं सैमसंग गैलेक्सी A50 डिवाइस को। आप जो है डिवाइस के ऊपर इसका कुछ हाईलाइटेड फीचर्स से आप इसमें देख सकते हैं, जो है कलर व्हाइट कलर ऑप्शन में है। आज हम इस डिवाइस की अनबॉक्सिंग करके आपको बताएंगे इसका मेन हाईलाइटेड स्पेसिफिकेशन के बारे में। तो फ्रेंड्स, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी के पास एक ही रिक्वेस्ट करूँगा, आप अगर मेरे चैनल के ऊपर नए विजिट कर तो आपको मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। वीडियो के नीचे रेड कलर की सब्सक्राइब बटन है, उस पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए। बगल में बेल आइकन है, उस पर क्लिक कर लीजिए ताकि आने वाली हर एक लेटेस्ट वीडियो नोटिफिकेशन आपके डिवाइस में सबसे पहले आ जाए। तो फ्रेंड्स, चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। ठीक है, मैं आपको बता रहा हूँ इसका जो पैकेजिंग है काफ़ी बढ़िया है। मैं इसको अनबॉक्सिंग कर रहा हूँ। पहले आप देख सकते हो, अनबॉक्सिंग करते ही सबसे पहले जो है हमें इसका जो है डिवाइस देखने को मिलता है एंड एक बॉक्स देखने को मिलता है। इसके अंदर जो है हमें कुछ यूजर मैनुअल्स हमें मिला है। तो फ्रेंड्स, ये जो यूजर्स मैनुअल वगैरह जो है वो तो हम बिल्कुल पढ़ते भी नहीं हैं, हम आशा करते हैं कोई भी नहीं पढ़ते हैं ये सब मैनुअल गाइड। तो देखते हैं मोबाइल के बारे में। मोबाइल जो है काफ़ी बढ़िया है एंड देखने में तो काफ़ी ग्लॉसी लुक लग रहा है, काफ़ी बढ़िया लुक के साथ जो है हमें ये डिवाइस देखने को मिल रहा है। तो डिवाइस पे आप देख सकते हो वाइट कलर में पहले ही आपको बताया था एंड कलर जो है काफ़ी अच्छा है, काफ़ी ग्लॉसी कलर है। एंड आप देख सकते हो लेफ्ट साइड में हमें सिम इजेक्टर टूल देखने को मिल रहा है एंड राइट साइड में एक पावर बटन एंड वॉल्यूम अप डाउन बटन जो है। एंड नीचे की तरफ हमें USB पोर्ट C हमें मिल रहा है एंड जो है हमें 3.5 mm ऑडियो जैक भी हमें देखने को मिला है। एंड पीछे की तरफ हमें ट्रिपल कैमरा सेटअप एंड जो है एक फ्लैश लाइट देखने को मिला है। इसमें स्पीकर ग्रिल हमें देखने को मिल रहा है एंड USB टाइप C एंड 3.5 mm हेडफोन जैक। तो फ़ोन का हम साइड में रखते हैं। अभी देखते हैं बॉक्स एक्सेसरीज में। इसमें जो है हमें एक USB टाइप C, हाँ, हमें एक USB टाइप C केबल मिला है हमें अपने मोबाइल को चार्ज करने के लिए। एंड अभी जो है इसमें से हम डेटा भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं। एंड एक सिंपल सा हेडफोन दिया गया है, जो नॉर्मल सिंपल सा ही हेडफोन है। इतना खास हेडफोन नहीं है। प्राइस 17-18 हज़ार रुपये ले रहे हैं, लेकिन हेडफोन जो है काफ़ी बिल्कुल भी बढ़िया हेडफोन नहीं है। सिंपल सा ही जो सैमसंग का हेडफोन होता है वही हेडफोन हमें देखने को मिल रहा है। अब हम देखते हैं इसकी जो है मेन जो पार्ट है इसकी चार्जर। इसका चार्जर जो है देखते हैं कितने वाट का चार्जर है, फास्ट वाट का चार्जर है या नहीं, फास्ट चार्जर है या नहीं। तो आप देख सकते हो ये जो है सैमसंग का चार्जर है। हाँ, इसमें जो है हमें फास्ट चार्जर देखने को मिलता है। इसमें आप देख सकते हो, शायद मैं थोड़ा यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे फास्ट चार्जिंग का जो है लोगो भी दे रखा है एंड ऊपर की तरह जो है इसमें ब्रांडिंग भी दिया गया है। एंड लास्ट में जो है इसमें आप देख सकते हो नीचे एक सिम इजेक्टर टूल भी हमें देखने को मिल जाता है। जी हाँ, हमें एक सिम इजेक्टर टूल भी हमें इसमें देखने को मिल जाता है। तो बॉक्स एक्सेसरीज को हम साइड में रखते हैं एंड इसका जो मेन जो पार्ट है इस डिवाइस को, इसको हम देखते हैं। आप कलर देखते हो, काफ़ी बढ़िया कलर है। एंड इसे हम ओपन करते हैं। पहले ओपन जो है आप इसमें जो है इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर भी यूज कर सकते हो। इसका जो डिस्प्ले क्वालिटी है फ्रेंड्स, काफ़ी बढ़िया डिस्प्ले क्वालिटी है। डिस्प्ले में जो है आपको कोई भी कमी आपको देखने को नहीं मिलेगा। पीछे की तरफ आपको ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिल जाएंगे एंड परफॉर्मेंस काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस है। इसमें जो है हमें एंड्रॉयड 9.0 पाई के साथ जो हमें आउट ऑफ बॉक्स देखने को मिल जाता है। फीचर्स जो है काफ़ी बढ़िया फीचर्स है एंड लेटेस्ट सिक्योरिटी पैच के साथ जो है हमें ये डिवाइस देखने को मिल जाता है। एंड इसमें जो ख़ास बात है फ्रेंड्स, ये जो डिवाइस है अभी ऑनलाइन एंड ऑफलाइन मार्केट में दोनों ही जगह पे इसका जो प्राइस है 19,000 रुपीज़ है। एंड अभी जो है हमें इस डिवाइस से हमने ख़रीदा ओनली 14,000 रुपीज़ में। आप सोच सकते हो बहुत ही कम प्राइस में हमें मिला है। तो आपको अगर जानना है कैसे आपको लेना है इस डिवाइस को इतने कम प्राइस में, कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करें एंड वीडियो को लाइक करके वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। एंड अब मैं जो है कमेंट के आंसर आपको ज़रूर देने वाला हूँ। यहाँ पे सॉफ्टवेयर जो UI वर्जन है 1.1 इसमें दिया गया है, सैमसंग की One UI वर्जन। एंड फीचर्स जो है काफ़ी बढ़िया फीचर्स है। एंड अभी जो है हम इसका जो थोड़ा कैमरा टेस्ट करके भी देखेंगे इसमें कैमरा क्वालिटी कैसा है। 25 मेगापिक्सल का कैमरा दिया गया है। इसमें इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर है एंड सैमसंग की एक्सिनोस इसका प्रोसेसर है फ्रेंड्स। एंड जो ओवरऑल जो है काफ़ी बढ़िया है। इसका जो प्रोसेसर है फ्रेंड्स
10 नैनोमीटर के ऊपर बेस है। एंड इसका जो है स्पीड जो है फ़ोन की परफॉर्मेंस जो है काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस के साथ जो है हमें ये डिवाइस देखने को मिल जाता है। तो आप अगर ये डिवाइस लेना चाहते हो तो आप ले सकते हो। काफ़ी अच्छा डिवाइस है एंड कम प्राइस में जो है काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस देता है। आप देख सकते हो इसका जो कैमरा परफॉर्मेंस है काफ़ी अच्छा है। एंड कैमरे में जो है फ्रेंड्स इसमें बहुत सारे प्रो मोड, वीडियो मोड वगैरह हमें देखने को मिल जाता है। तो कैमरे क्वालिटी काफ़ी अच्छा है एंड कैमरे के मामले में जो है ये डिवाइस काफ़ी अच्छा है। आप अगर एक कैमरे के लिए डिवाइस लेना चाहते हो तो फ्रेंड्स कैमरे के लिए ये डिवाइस अच्छा है, आप कैमरे के लिए ये डिवाइस ले सकते हो। कैमरे में आप सेटिंग में देख सकते हो, इसमें जो है वीडियो रिकॉर्डिंग रेजुलेशन वगैरह काफ़ी अच्छा है। आप फुल एचडी में जो है आप वीडियो रिकॉर्डिंग भी आप इसमें कर सकते हो। इसमें जो है बहुत सारे प्री लोडेड जो है एप्लीकेशन भी दिया गया है। एंड हैंड में जो है ये बिल्कुल कंफर्ट आता है फ्रेंड्स, ज़्यादा लंबा भी हमें देखने को नहीं मिलता है। ये जो केस आप देख रहे हैं फ्रेंड्स, ये जो है हमें फ़ोन के साथ ही दिया जाता है ताकि बैक साइड में जो है क्रैश वगैरह ना आए। एंड इसमें जो बॉडी है फ्रेंड्स, फ्रंट के तरफ जो है आपको ग्लास सपोर्ट देखने को मिल जाएंगे एंड प्लास्टिक बॉडी के साथ जो है आपको ये डिवाइस देखने को मिल जाएंगे। फिंगरप्रिंट सेंसर आप देख सकते हो, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर का जो है वर्किंग टाइम है बहुत कम है। जी हाँ फ्रेंड्स, बहुत जल्दी जो है ये काम करते हैं, बहुत जल्दी ये ओपन हो जाता है। तो फ्रेंड्स वीडियो में जितना है, वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में बताना। कुछ क्वेश्चन है तो कमेंट सेक्शन में बताना। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। वीडियो देखने के लिए बहुत